हाँ रसा मरेंदे पे ये खैर नाल घोंदी ट्राली जी है भरी गई है पंडड़ियाँ बधी थी उत्ते रखी गई हैं रसा लगदा पाए अल्लाह खैर करे बस हूँ ही गुजरा है ट्रैक्टर नाल छिके सुन ते देखो भाई रसा मार छोड़े छोरा ते बड़ी मेहनत की ने। सरदार आसिफ काम औखा है सौखा है? जुआन लही मारी खड़े न ट्राली लोड थी गई है भूंदी परणियाँ बार के ला दी ने नौ मॉडल दूसरी ट्रेला खड़े थी अल्लाह खैर करे हूँ कैसे बेया मलिक आसिफ बोर धूड़े शुक्र है गुजर साहब भाई बोर चला रहे थे नहीं तो आज नहीं चलता। किथा ओए उत्ते चाड़ा ओए स्टार्ट कर दे उस्ताद।